I hope you all are fine and fit too. Healthy. In our last previous lecture, we talked about your whole 12th English textbook. I make some separated part of it too. Like your textbook, composition part and grammar part. Today, we are going to learn about your first chapter of your textbook. Named the last lesson, but it was a name of a lesson. It's first lesson. Name of the chapter is the last lesson. It's not a last lesson. Talking about his author, Alphen Dude, 1840 to 1897. Yes, it is the picture of Alphen Dude. Was a French novelist and a short story writer. His actual experience of life at every social level and in the course of travel had the developed natural gifts. Alphen Dude, talking about him, he was born on 1814 and became dead on 1897. He was a short story writer and talking about every social levels and traveling that will be helpful for him to be a good writer. During the France-Prussian War, maybe you know about the France-Prussian War. There was a war at 1870 to 1871 between France and Germany. That was the story from that time. It was a France and Prussian War. Alais, named a city named Alais, was there. जिसके अंदर मैं बात करूं बच्चों, तो जर्मनी वो जीत चुका था, फ्रांस हार चुका था, और अलाइस नाम का जो सिटी है हम आगे पढ़ेंगे वो फ्रांस के अंदर आता था. अभी उसकी इफेक्ट क्या होती है यहाँ पे मैं आगे बात करता हूँ. विच हैड अ प्रोफाउंड इफेक्ट ऑन हिज राइटिंग. ही एनलिस्टेड इन द फ्रेंच आर्मी. फ्रांस लॉस्ट द वार एंड हिज फाइलिंग हेल्थ फोर्स्ड हिम टू गो बैक टू राइटिंग फॉर द रेस्ट ऑफ हिज लाइफ. मैंने अभी बात की वैसे ही फ्रांस ये वॉर के अंदर हार चुका था और उनकी हेल्थ भी बहुत ठीक नहीं रहती थी, तो गो बैक टू राइटिंग उन्होंने फिर राइटिंग स्टार्ट कर दी. अभी बच्चों देखो तो इसके अंदर दो टाइप की थीम है. एक थीम की बात करूं तो इट वाज द वॉर थीम. अगर कोई वॉर होता है तो उसकी वजह से जो नॉर्मल पीपल्स हैं, मेरे जैसे आपके जैसे जो लोग है, उसके दिमाग के उसके लाइफस्टाइल पे कौन सा इफेक्ट आता है, क्या क्या इफेक्ट आता है, उसके बारे में बात. और सेकेंडली थीम इज दैट कि यहाँ पे एक लैंग्वेज को कितना सा वो इम्पोर्टेंस दिया गया. हमारी जो मदर टंग होती है वो मदर टंग के बारे में यहाँ पे बात की है. लेट्स मेक अ मूव ऑन अ कैरेक्टर्स ऑफ दिस. देयर इज अ ओनली टू कैरेक्टर्स इन दिस चैप्टर. फर्स्ट इज फ्रेंड्स. He is a sensitive and a honest schoolboy who accept his fault of ignoring lessons. थोड़ा शैतान बच्चा था. He was वो क्या कहते हैं, dumb करना, school को dumb करता था, school बहुत कम जाता था. Sensitive था और honest भी था साथ साथ. And talking about his teacher named M. Hamel. Hamel नाम के उनके teacher थे. He is a sincere and strict teacher of the French language who is passionately poetic. He breaks down at the end of his last lesson. बहुत sincere थे पर strict थे. कौन सा subject पढ़ाते थे तो French language. वो subject वो पढ़ाते थे. Poetic थे पर उनका जो last lesson था उसके अंदर वो breakdown, मतलब वो रोने लग जाते थे. Let me make a move on your lesson. France started for a school very late that morning. His French teacher M. Hamel had announced that he would question the class on participle. Poor friends did not know even a single word about them and was afraid of scolding from his teacher. आज फ्रांस सुबह सुबह जो उनकी मॉर्निंग की स्कूल थी वहां पर लेट हो चुका था. वो जल्दी से जाने की कोशिश कर रहा था. उनके टीचर जो हमने बात की अभी एम हेमल, वो एम हेमल ने उनको बोला था कि आज वो पार्टिसिपल के बारे में स्टूडेंट से बातचीत करेंगे, उनको क्वेश्चन पूछेंगे. पर फ्रांस को वो पार्टिसिपल का एक भी वर्ड आता नहीं था. वो डर रहा था कि मुझे आज मेरे टीचर डांटेंगे. इट वॉज अ ब्राइट सनी डे एंड फॉर अ मोमेंट फ्रेंड्स थॉट ऑफ रनिंग अवे एंड स्पेंडिंग द डे आउटसाइड.
The chirping of birds and the marching of the Prussian soldiers was much more tempting than the rules of participles. However, Franz was able to fight the temptation and hurried up to school. Bright sunny day, खूब सारा वो चमकीलो चमकता हुआ डे था. For a moment, एक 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 सेकंड के लिए फ्रांस को लगा ही रनिंग अवे, ये सब छोड़ दूं, आज पूरा दिन मैं ऐसे ही बिताऊं. चिरपिंग ऑफ अ बर्ड्स, चिरपिंग दैट वर्ड वी लर्न इन आवर 11th, इन आवर फर्स्ट लेसन. चिरपिंग बर्ड की आवाज, चिरपिटिंग चिरपिंग कर रहे थे बर्ड्स उनकी आवाज. मार्चिंग ऑफ अ पर्शियन सोल्जर्स, जो मार्च कर थे पर्शियन सोल्जर्स उनको वो देख रहा था, वो टेम्प्ट कर रहा था उसको, उसकी तरफ वो खींच रहा था, पर फिर भी उन्होंने अपना मन समझाया एंड एबल टू फाइट, मन समझा के टेम्पटेशन से हटके हरी डॉप टू द स्कूल. हरी डॉप जल्दी से जाता है स्कूल की तरफ. ऑन हिज वे टू स्कूल फ्रांस पास द टाउन हॉल एंड नोटिस्ड अ क्राउड इन फ्रंट ऑफ द बुलेटिन बोर्ड. फॉर द पास्ट 2 years ऑल द बैड न्यूज हैज कम फ्रॉम इट एंड फ्रांस थॉट अबाउट व्हाट द मैटर वॉज दिस टाइम. पास थी रहो He was passing by a bulletin board and there was a town hall in this city area. There was a notice board and talking, he was remembering, he was mesmerizing about that notice board that from past 2 years, each and every bad news, as we talked, there was a war between France and Germany and the bad news of for France peoples will be written on that board. So, From past 2 years, all bad news has come from it. उसके ऊपर लिखा जाता था सारे जो बैड न्यूज आते थे. फ्रांस थॉट अबाउट व्हाट द मैटर वॉज दिस टाइम. वो सोच रहा था कि इस बार क्या हो सकता है, कौन सी मैटर होगी, क्या क्या बैड न्यूज आई होगी. एज ही वॉज हरिंग पास्ट, आप जानते हैं कि वो आज लेट हो चुका था, उसके पास इतना टाइम नहीं था कि वो जाके वो नोटिस पढ़ सके. सो ही वॉज हरिंग फास्ट, अपनी स्कूल की तरफ निकल सकता है. वेचर The blacksmith called out him and said that there was a plenty time to reach the school. Franz thought that he was making a fun of him and reached the school panting. एक blacksmith था, वो blacksmith ने उसको बुलाया और बुला के बोलता है कोई दिक्कत नहीं है, आराम से, अभी भी आपके स्कूल शुरू होने में थोड़ा टाइम है. तो फ्रांस को ऐसा लगा कि आज वो उसका मजाक कर रहा है क्योंकि he was already late. When Franz reached the school, he was very surprised to find that everything was quiet. Usually, when the school began, there would a great commotion and activity. Franz had often counted on the commotion gate to get on his desk unnoticed. जब फ्रांस अपने स्कूल पे पहुंचा तो उसने देखा, सरप्राइज हो गया. पहले तो सरप्राइज क्यों हो गया, क्योंकि फाइंड एवरीथिंग वॉज क्वाइट, सब चीज साइलेंट क्वाइट थी. यूजुअली क्या होता था कि सब वो स्कूल जब शुरू होती थी तब बहुत सारा क्राउड होता था, बहुत सारे बच्चे बातचीत कर रहे होते थे, एक्टिविटीज हो रही थी. और हर बार वो फ्रांस क्या करता था कि वो जब लेट होता था तो वो ये एक्टिविटी में जुड़ जाता था और कॉमेंशन टू गेट हिज डेस्क नोटिस अननोटिस, उनका डेस्क नोटिस ना हो वैसे वो अपने डेस्क पे अपने बेंच पे जाके बैठ जाता था. बट टूडे इट वॉज समथिंग डिफरेंट, इट वॉज अ वेरी क्वाइट टूडे. बट That day everything was as quiet as it was on a Sunday morning. Franz noticed that all of his classmates were already in their seats and M. Hamel was walking up and down with his iron ruler under his arm. Par us din to kya tha? Everything was silent, everything was quiet. Wo aisa lag raha tha jaise ki ek Sunday ki morning ho, sab shant tha, koi activity nahi ho rahi thi, koi bacche ek dusre ke sath baat nahi kar rahe the. फ्रांस ने वो भी नोटिस किया कि उसके सारे क्लासमेट्स उनकी सीट्स पे ऑलरेडी जा चुके थे और उनके बाद उनके जो टीचर्स थे, हमने जो अभी आगे पढ़ा, एम हमल, वो क्या कर रहे थे, he was walking up and down, वो ऊपर जा रहे थे नीचे आ रहे थे विथ हिज आयरन रूलर अंडर हिज आर्म, उनकी आयरन रूलर उनके हाथ में थी अंडर हिज आर्म. He had to open the door and reach his seat in front of everybody. He was blushing and he was very frightened. What surprised and confused him more was that instead of scolding him, M. Hamel spoke very kindly to him and told him to take his seat. उन्होंने उनको क्या करना था कि अभी डोर खोलना था और डोर खोल के उनको सबके सामने चल के अपनी सीट पे जाना था. He was blushing, उनको शर्म आ रही थी, frightened, थोड़े डरे हुए थी, but
अभी सरप्राइजिंगली थिंग उसके सामने दूसरी भी आई कि और कंफ्यूज भी हो गए क्यों, बिकॉज इंस्टेड ऑफ स्कोल्डिंग वो लेट थे इसलिए उनको एमएमएल डांटते, पर उन एमएमएल ने उनको डांटा नहीं पर प्यार से बहुत प्यार से कहा कि टेक टू टेक हिज सीट, उनको अपनी सीट पे जाने के लिए बोल दिया। आफ्टर फ्रांस हैज काम डाउन ही नोटिस दैट एमएमएल वाज वेयरिंग अ स्पेशल अटायर व्हिच ही वोर ओनली ऑन अ स्पेशल ओकेजंस। द होल स्कूल वाज सो स्ट्रेंज एंड सीरियसनेस प्रिवेल्ड इन द एटमॉस्फेयर। But what surprised and confused him most was to see the villager people sitting quietly on the back benches. They all looked very sad. After flying, वो अपनी बेंच पे जा चुका है, सीट पे गया, बैठ गया, calm down, थोड़ा शांत हो गया। फिर उन्होंने नोटिस किया कि आज उनके जो टीचर है एम हेमल, उन्होंने एक स्पेशल अटायर, एक स्पेशल ड्रेस पहनी हुई। और वो जब वो कब स्पेशल ड्रेस पहनते थे, जब कोई कोई ओकेजन, कोई त्यौहार होता था या फिर कोई स्कूल के अंदर कोई प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन होता था तभी वो ड्रेस पहनते थे। और इतनी सीरियसनेस थी वो क्लास में, वो एटमॉस्फियर, वो आजू बाजू का जो एटमॉस्फियर उतना सीरियस था कि बात मत पूछो। बट उससे भी ज्यादा सरप्राइजिंग थी उसके लिए क्या थी कि उस विलेज के जो सारे लोग थे पीपल्स, they are sitting quietly on the back benches. वो पीछे की जो normally खाली रहती थी वो benches पे वो लोग बैठे हुए थे, वो गांव के लोग बैठे हुए थे। They looked very sad. और वो लोग भी बहुत sad दिख रहे थे। Franz was still wondering as he observed the changes around him when M. Hamel mounted on his chair and made the dreadful announcement. He told the class that it was their last French lesson. फ्रांस क्या कर रहा था, अभी भी वंडरिंग, इधर उधर देख रहा था, ऑब्जर्व कर रहा था, उनके पास जो चीजें बदल चुकी थी उसको वो समझने की कोशिश कर रहा था। तभी एम हेमल जो उनके टीचर थे उन्होंने क्या किया, वो माउंटेड ऑन हिज चेयर, वो अपनी चेयर पे जाके बैठे, मेड द ड्रेडफुल अनाउंसमेंट, बहुत ड्रेडफुल, बहुत दुखद ऐसा उन्होंने एक अनाउंसमेंट किया। अनाउंसमेंट क्या था समझना बेटा, इट टोल्ड द क्लास दैट इट वॉज द लास्ट फ्रेंच लेसन। उन्होंने क्लास को बताया कि आपका ये लास्ट फ्रेंच का लेसन होगा। ऐसा क्यों बताया, चलिए देखते हैं। द ऑर्डर हैड कम फ्रॉम बर्लिन टू टीच ओनली जर्मन इन द स्कूल्स ऑफ एल्स एंड लोरियन एंड ही वुड बी लीविंग द स्कूल द नेक्स्ट डे। दिस वर्ड वेर अ शॉक टू अ लिटिल फ्रांस। नाउ ही रिमेंबर द गैदरिंग एट द टाउन हॉल। फ्रांस वॉज टोटली शॉक्ड बाय सडन टर्न ऑफ इवेंट्स। He regretted not having learned his lesson where there was a still time. मैंने अभी बात की, आगे हमने पढ़ा कि जर्मनी और फ्रांस के बीच में ये वॉर हो रही थी और उसके अंदर फ्रांस हार चुका था। अभी क्या हुआ, बर्लिन, जर्मनी जो का हेडक्वार्टर था बर्लिन, बर्लिन से एक ऑर्डर आया था कि फ्रांस की जो एल्सिस और लोरियन नाम के गांव है उसके अंदर जर्मन लैंग्वेज ही सिखाई जाएगी। इसके लिए क्या हुआ कि उनके जो टीचर थे एम हेमल उनको जाना पड़ेगा। ऑन द लेक्स ही वुड बी लीविंग द स्कूल द नेक्स्ट डे। वो अगले दिन अपनी स्कूल छोड़ने वाले। ये इतना बड़ा शॉक था लिटिल फ्रेंड्स के लिए, बहुत छोटा था वो बच्चा, बहुत बड़ा शॉक होगा। वो सब याद करने लगा जल्दी से, उनके दिमाग के अंदर पूरा का पूरा सब याद आने लगा। गैदरिंग द टाउन हॉल, वो भी याद आने लगा कि टाउन हॉल पे जो नोटिस लगाया था लोग वहां पे क्यों खड़े थे, क्या नोटिस होगा। अब उसको समझ में आया कि अभी यहाँ पे फ्रांस नहीं जर्मन पढ़ाई जाएगी, वो नोटिस वहां पे लगाया गया था। फ्रांस वॉज टोटली शॉक्ड बाय सडन टर्न ऑफ इवेंट्स। ये जो जल्दी से बदल चुकी थी घटनाएं उसके बारे में वो पूरा का पूरा शॉक हो चुका था। रिग्रेटेड हैविंग नॉट लर्नड हिज लेसन। और अभी उसको रिग्रेट भी हो रहा था कि इतने दिनों तक, कहीं कई दिनों तक उसने अपने लेसन बंक किए थे। व्हाइल फ्रांस वॉज थिंकिंग ऑफ ऑल दिस heard his name call out, it was his turn to recite. He would have given anything to be just able to say the rule loud and clearly. But unfortunately, he got mixed up on the first word. He was ashamed and stood holding his desk. ये सब जब फ्रांस सोच रहा था तभी उसका नाम अनाउंस हुआ, एम हेमल ने उनका नाम अनाउंस किया। टर्न टू रिसाइट, क्या क्या करना था उनको, उनको खड़े होना था। पार्टिसिपल जो हमने बात की पहले, पार्टिसिपल का कोई एक रूल उनको लाउड एंड क्लियरली वो बोलना था। पर अभी क्या हुआ, बट अनफॉर्चुनेटली वहां पे उन्होंने पहले वर्ड पे ही मिक्स अप कर लिया,
पहला वर्ड और लास्ट वर्ड जो उसका था वहां पे उन्होंने मिक्सअप कर दिया. He was ashamed and still holding his desk. उनको अब शर्म आने लगी और उन्होंने अपना डेस्क पकड़ लिया. M. Hamel said that he would not scold him. He criticized the people of ISIS for their habit of putting off learning for same time in the future. He blamed their parents for not taking interest in his studies. He also blamed himself for this. Often he sent the student to water his plant or gave them a holiday when he had wanted to go to fishing. M. Hamel ने बताया कि मैं आपको डांटूंगा नहीं. क्यों? वो उनकी बजाय उनको क्रिटिसाइज करना क्या होता है? विवेचन करना, क्रिटिसिज्म करना. वो क्रिटिसाइज करने लगे किसको? अलाइस के लोगों को. क्यों उनको? क्योंकि वो लोग अपनी स्टडी, अपना एजुकेशन को कई बार साइड में रख देते थे. उन्होंने अलाइस के पेरेंट्स को भी उनके बारे में बहुत बोला, नॉट टॉकिंग इंटरेस्ट इन देयर स्टडी. वो अपने बच्चों के स्टडीज में वो इंटरेस्ट ही नहीं लेते. यू ऑल्सो ब्लेम्ड हिमसेल्फ. वो अपने आप पे भी ब्लेम करते. क्या ब्लेम करते? कई बार ऐसा होता है कि वो बच्चों को अपने पौधे में पानी देने के लिए जाने को बोल देते थे, और कभी कभी तो उनको फिशिंग करने जाना होता था तो वो बच्चों को हॉलीडे दे देते थे. M. Hamel then talked about the French language. He called it the most beautiful, the clearest and the most logical language in the world. He wanted the people of France to treasure their language. M. Hamel ने फिर उनकी लैंग्वेज के बारे में बात की. वो टीचर थे फ्रांस लैंग्वेज, क्या हमने बात की वैसे. उन्होंने क्या बताया? He called the most beautiful and clearest the most logical language. बहुत अच्छी सी, बहुत खूबसूरत सी, बहुत लॉजिकल ऐसी लैंग्वेज है. क्लियरेस्ट लैंग्वेज इन द वर्ल्ड, पूरे विश्व में ऐसी लैंग्वेज है. और वो चाहते थे कि लोग इसको संभाल के रखें. M. Hamel opened a grammar book and taught them their last lesson. Your last lesson? Because it was the last day for the students and teacher to learn about France. Because अभी हमने देखा कि वहां पे अब से जर्मन पढ़ाई जाएगी. फ्रांस का ये लास्ट डे था. फ्रांस वॉज अमेज्ड टू सी हाउ वेल ही अंडरस्टूड एवरीथिंग. फ्रांस थॉट दैट प्रोबेबली ही नेवर पेड मच अटेंशन इन द क्लास एंड दैट M. Hamel हैड नेवर एक्सप्लेन एवरीथिंग विद सो मच पेशेंस. फिर क्या हुआ? M. Hamel ने अपनी ग्रामर बुक खोली एंड ही टॉट देम अ लास्ट लेसन. उन्होंने लास्ट लेसन समझाना शुरू किया. फ्रांस को, फ्रांस अमेज हो गया ये देख के कि वो कितने अच्छे से समझ पा रहा है. उसको ऐसा भी लगा शायद ये भी हो सकता है कि मैंने अभी तक इतना अटेंशन से पढ़ा ही नहीं. और वो भी देख रहा था कि M. Hamel एक्सप्लेन एवरीथिंग विद सो मच पेशेंस. वो बहुत सहजता से, बहुत धीरज से M. Hamel उन बच्चों को. After that, they had a lesson in writing. M. Hamel had bought a new copies for them that day. Everyone was immersed in their work. अभी क्या था? उनका writing का section था. उनके लिए M. Hamel आज नई copies लेके आए थे. सब लोग अपने काम में बहुत deep चले गए थे, immersed, पूरे के पूरे झुक चुके थे. All this while, M. Hamel sat motionless in his chair. Friends thought that M. Hamel wanted to imprint this classroom scene in his mind. For 40 years, he had given his faithful service to the school. Now, his sister was packing their stuff. All this must have been really heartbreaking for him. Finally, they had a lesson in history. और ये सब के दौरान M. Hamel motionless in his chair. वो बस बैठे थे अपने चेयर पे. फ्रांस सोच रहा था कि M. Hamel इम्प्रिंट कर रहे हैं, इम्प्रिंट. वो अपने दिमाग में एक पिक्चर बना रहे हैं इस क्लासरूम के बारे में. पिछले 40 साल से फेथफुल सर्विस, बहुत ऑनेस्टली उन्होंने काम किया है, फेथफुल सर्विस दी है इस स्कूल को. और अभी क्या हो रहा है? उनकी जो सिस्टर थी वो अपस्टेयर फर्स्ट फ्लोर पे उनका सारा सामान पैक कर रही थी. उनकी आवाज आ रही थी. ऑल दिस मस्ट हैव बीन रियली हार्ट ब्रेकिंग फॉर हिम. और ये सभी चीजें उनके लिए हार्ट ब्रेक कर रही थी, उनका दिल दुखा रही थी. एंड दे हैड अ लेसन इन हिस्ट्री. और उन्होंने ये लेसन हिस्ट्री में पढ़ लिया. बिकॉज इट वॉज ऑलरेडी टॉट. और हम समझ रहे हैं कि फ्रांस अब नहीं पढ़ाई जाएगी. एवरीबॉडी बिकम इमोशनल टुवर्ड्स द एंड. सम इवन स्टार्टेड क्राइंग. बट M. Hamel हैड अ करेज एंड पेशेंस टू हियर एवरी लेसन टू द लास्ट. फाइनली एज ही चर्च क्लॉक स्टक 12, M. Hamel stood up. It was a very evident that he had become emotional too. He tried to speak but choked. सभी लोग इमोशनल हो चुके थे.
एंड तक एंड की तरफ जा रहे थे, कुछ लोगों ने तो रोना भी शुरू कर दिया था, वो इतने दुखी हो चुके थे। बट एम एमल कैसे थे, वो करेज, वो हिम्मत वाले लोग थे, पेशेंस, वो धीरज रख ले ने लेसन की तरफ। जैसे ही चर्च क्लॉक स्टक 12, वो जहां पे चर्च था उनकी जो घड़ी थी वो 12 बजे पे रुकी, एम एमल स्टूड अप, एम एमल खड़े हो गए, एविडेंट दैट ही हैड बिकम इमोशनल टू। वो माना जाता था, सब लोग सोच रहे थे कि हाँ वो भी इमोशनल होंगे, वो भी रो देंगे। He tried to speak but choked. उन्होंने बोलने की कोशिश की पर बोल नहीं पाए। Then he turned to the blackboard and wrote a large as he could, "Vive la France," which means "Long live France." He then dismissed the class, signaling everyone to leave. उन्होंने फिर क्या किया? वो blackboard की तरफ मुड़ गए and he wrote as large as he could. जितने बड़े अक्षर में लिख सकते थे उतने बड़े अक्षर में उन्होंने लिखा, "Vive la France." उसका मतलब क्या होता, लॉन्ग लिव फ्रांस। ही देन डिसमिस्ड द क्लास, उन्होंने फिर क्लास को छोड़ दिया, सिग्नलिंग एवरीवन टू लीव, सबको जाने के लिए सिग्नल कर दिया। दैट वाज आवर लेसन। इसके अंदर हमने जो हमारी मदर टंग है उसका इंपॉर्टेंस, और जो दो देशों दो कंट्रीज के बीच में जो वार होती है उसकी वजह से जो कॉमन मैन है उसके लाइफ के अंदर क्या क्या इंप्लीमेंट्स आते हैं, क्या क्या फेरफार आ जाता है, क्या क्या चीजें बदल जाती है, उसके बारे में बात की। आई होप आपको सब समझ में आया गया होगा। एंड मैं आपको एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि मैं देख रहा था अभी जो YouTube का एनालिसिस था वो मैं देख रहा था, आप सभी लोग बहुत अच्छे से वीडियो देख रहे हैं, हम क्लासरूम में भी अच्छे से पढ़ रहे हैं, हम ऐसे ही वीडियो बनाते जाए, तो मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप जो सब्सक्राइब है वो सब्सक्राइब का बटन दबा के जाइए, जैसे जो जो वीडियो आए उनका नोटिफिकेशन आपको रेगुलर मिलता है और हम ये हमारी इंग्लिश की क्लास आगे भी कंटिन्यू अच्छी तरीके से कर सकते। और जो बच्चे मुझे 11th स्टैंडर्ड के अभी देख रहे हैं उनको मैं बताना चाहता हूँ, खास ये बात समझ लीजिए बच्चों, आपको 11th की इंग्लिश मीडियम की बुक खरीदनी नहीं है, इंस्टेड ऑफ इट यू हैव टू बाय अ टेक्स्ट बुक ऑफ 12th स्टैंडर्ड। क्यों? क्योंकि आप जानते हो कि 12th स्टैंडर्ड इज इम्पोर्टेंट ईयर ऑफ योर्स, सो इस साल सो हम दोनों साल क्या करेंगे, इन योर 11th एंड इन योर 12th वी आर गोइंग टू मेक अ प्रैक्टिस ऑफ योर 12th स्टैंडर्ड इंग्लिश टेक्स्ट बुक एंड ग्रामर इंक्लूडिंग योर कंपोजिशन पार्ट ऑल्सो। सो आपको 12th स्टैंडर्ड के लेक्चर्स ही डायरेक्टली दिए जाएंगे, अभी आपके 11th की नहीं 12th की बुक लेनी है और 12th के वीडियोज देखने हैं और उसका होमवर्क करना है। इज दैट क्लियर? वी आर गोइंग टू डू इट फॉर 2 years। हम 11th और 12th में 12th की टेक्स्ट बुक ही पढ़ेंगे और ग्रामर में भी सबसे ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे, सो दैट वी कैन गेट द मोर एंड मोर मार्क्स इन योर 12th बोर्ड एग्जाम। ओके, अंडरस्टूड? एंड बच्चों आज का आपका होमवर्क क्या है वो समझ लो आप। आज आपको जो मैंने ये वीडियो के नीचे जो पीडीएफ है आपके लेसन्स की, उस पीडीएफ के नीचे जो यह थैंक यू की नोट है उसके नीचे ही मैंने आपको जो डिफिकल्ट वर्ड्स आते थे जो मैं क्लासरूम में आपको समझाता था, सिमिलर वर्ड्स में बोलता था आपको, वो डिफिकल्ट वर्ड के मैंने लिस्ट भी निकाल के आपको दी हुई है, वो लिस्ट में आपको वो पढ़ लेना है। साथ साथ डिफिकल्ट वर्ड के नीचे मैंने क्वेश्चन एंड आंसर्स भी लिखे है। क्या करना है आपको, यू हैव टू रीड दैट क्वेश्चन एंड आंसर वंस, वो आपको एक बार पढ़ना है, यू हैव टू राइट इट डाउन इन योर बुक, आपको अपनी बुक में लिखना है, एंड यू हैव टू सेंड मी अ पीडीएफ ऑफ इट ऑन माय नंबर, यू हैव माय नंबर। आपको वो आपके होमवर्क की एक पीडीएफ बना के मुझे सेंड करनी है। इन शॉर्ट आपको क्वेश्चन एंड आंसर ही लिखने हैं आपके होमवर्क में जो मैंने इसके नीचे दिए हुए है। Is it clear?